मामू के। मामू ने ये ट्यूबवेल स्टार्ट करना है, दहान की है बनी हुई है, इसको पानी लगाना है। और मामू हम पहले ही आ गए, मामू वो पीछे आ रहे हैं। मामू ट्यूबवेल स्टार्ट करेंगे और हम नहाएंगे। तो ये बैक साइड पर सूप चैन का लगता है, इसके साथ में सुहा करते हैं। और वो मामू भी आ गए, फिर हम सीधे स्टार्ट करेंगे। मामू अपनी लिमोजिन पर आ गए और बच्चा पार्टी भी साथ लेकर आए।